Hello students, today I will take a session on how to study chemical equilibrium, the two units of BCHCT 133, a core course of the choice based credit system, chemical energetics, equilibria and functional group organic chemistry 1. ये एक choice based credit system CBCS के अंतर्गत है BCHCT 133. प्रिय छात्र, ये कोर्स का नाम है रासायनिक ओर्जिकी साम्य और अभिलक्षकीय समूह कार्बनिक रसायन 1. मैं दोनों लैंग्वेज हिंदी और इंग्लिश में बात करना चाहूँगी. ये यूनिट 5 ऑफ इंग्लिश विच इज़ पेज 119 ऑफ द सेल्फ लर्निंग मटेरियल और हिंदी में इकाई 5 रासायनिक साम्य 1, ये है पेज 127, ये इकाई 5 हिंदी में. तो ये जो कोर्स है इसमें ब्लॉक 2 में है chemical and ionic equilibrium, as I said, page 117. So my dear students, the volume 1 contains the first two blocks of the course. First block is chemical energetics, that has 1 to 4 units, and the second block titled chemical and ionic equilibrium contains 5 units, 5 to 9, that cover the introduction to chemical equilibrium, its characteristics, and a detailed account of its applications to aqueous solutions of acids and bases. Out of the chemical equilibrium, 2 units, the objectives is explain chemical equilibrium and derive an expression for equilibrium constant in terms of Gibbs energy, state Le Chatelier's principle and explain its applications. अगर हिंदी में कोई पढ़ना चाहेंगे तो ये BCHCT 133 रासायनिक ओर्जिकी साम्य और अभिलक्षकीय समूह कार्बनिक रसायन 1, इसके अंतर्गत खंड 1 में, भाग 1 के खंड 1 में है रासायनिक ओर्जिकी और खंड 2 में है रासायनिक तथा आयनी साम्य. प्रिय छात्र, रसायन विज्ञान के मूल पाठ्यक्रम रासायनिक ओर्जिकी साम्य और अभिलक्षकीय समूह कार्बनिक रसायन 1 में आपका स्वागत है. ये पाठ्यक्रम UGC की चयन आधारित क्रेडिट पद्धति CBCS के अनुरूप बनाया गया है और 4 क्रेडिट का है. इस पाठ्यक्रम को पूरा करने के लिए आपको औसतन लगभग 120 घंटे, 120 घंटे कार्य करना होगा. जैसा कि पाठ्यक्रम के नाम से विदित है, इसमें भौतिक रसायन तथा कार्बनिक रसायन से संबंधित विषय को लिया गया है. मैं ये भाग 1 के दूसरे खंड जिसमें है रासायनिक तथा आयनीय साम्य में 5 यूनिट है, 5 to 9 इकाइयाँ, जिसमें रासायनिक साम्य का 5 और 6 नंबर इकाइयाँ है, तो इसके बारे में मैं आपके साथ बात करेंगे.
ये दो यूनिट के जो उद्देश्य है वो है स्वतः तथा अस्वतः प्रक्रमों की व्याख्या कर सकेंगे तथा उनकी स्वतः प्रवृत्तिता के लिए मापदंड बता सकेंगे, रासायनिक साम्य की व्याख्या कर सकेंगे तथा गिब्स ऊर्जा के रूप में साम्य स्थिरांक के लिए व्यंजक उत्पन्न कर सकेंगे, ला शतेलिय का नियम बता सकेंगे तथा उसके अनुप्रयोगों की व्याख्या कर सकेंगे। अभी जैसे मैं बोल रही थी, इंग्लिश में केमिकल इक्विलिब्रियम वन और हिंदी में इकाई पाँच रासायनिक साम्य एक, ऐसे करके यूनिट सिक्स केमिकल इक्विलिब्रियम टू और रासायनिक साम्य टू है। मैं आज आपको थोड़े से बताऊंगी कैसे आपको ये SLM सेल्फ लर्निंग मटेरियल स्टडी करना है। छोटा सा एग्जाम्पल दूंगी एंड यू कैन फॉलो दैट एग्जाम्पल एंड प्रोसीड फॉर द होल ऑफ यूनिट फाइव एंड यूनिट सिक्स। नाउ व्हेनेवर यू स्टडी अ यूनिट यू मस्ट लुक एट द स्ट्रक्चर। इन द स्ट्रक्चर ऑफ से केमिकल इक्विलिब्रियम वन यू विल सी देयर इज 5.1 इज द इंट्रोडक्शन which has the expected learning outcomes, then 5.2 reversible and irreversible reactions, 5.3 chemical equilibrium, a dynamic equilibrium, 5.4 Gibbs energy change in a chemical reaction, 5.5 chemical equilibrium in ideal gas mixtures, 5.6 equilibrium constants Kp, Kc and Kx, 5.7 relation between Kp, Kc and Kx, 5.8 summary and then the terminal questions and answers. So you go to each section, like 5.2 has the section which has reversible and irreversible section, which we are talking about also Bartholet and his famous textbook SID static chemistry. And likewise, you go through 5.3 where we are dealing with the term equilibrium first, the double arrow to show the dynamic equilibrium. Then go to the figure 5.1, and always when you are in front of a figure, you should try to draw it in a copy and then follow how to understand that through the sentences along with it. So do not miss the figure, students, and then specially you must work out what is the relation between Q and K. Here is the first time we introduce the equilibrium constant and also introduce the term reaction quotient Q. And at the end of this, there is a self-assessment question. You must be able to answer that. If you cannot, you go back to the section, read it again, and then try to understand. This way, you go through the section twice, thrice, so that you can answer the question. And when you are satisfied in answering the question, you go back to the answer which we have given to the, you go to the answer which is given at the back of the unit, the end of the unit, and try to see that your answer is correct, but you try to answer in your own words. So similar way you study the other sections and at the end come to the terminal questions and try to understand that and answer in your own words. If you cannot, again revisit the sections once again. To priya chhatra, ये जो खंड एक है उसके जो इकाई पाँच है वो पेज 127 में है, 127 में है। तो उसमें
जो स्ट्रक्चर दिया गया है, इकाई की रूपरेखा दिया गया है उसको पहले पढ़िए। देखिए, प्रस्तावना उद्देश्य के अलावा उत्क्रमणीय और अनुत्क्रमणीय अभिक्रियाएँ, रासायनिक साम्य, एक गतिक साम्य, 5.4 में किसी रासायनिक अभिक्रिया में गिब्स ऊर्जा का परिवर्तन, 5.5 में आदर्श गैस मिश्रणों में रासायनिक साम्य, 5.6 में साम्य स्थिरांक के पी, के सी और के एक्स, फिर 5.7 में ये तीनों के बीच संबंध, फिर सारांश, अंत में कुछ प्रश्न और उत्तर। तो ये जो प्रस्तावना, इसको पढ़ने के बाद एक सेक्शन जो नेक्स्ट आ रहे हैं 5.2, उत्क्रमणीय और अनुत्क्रमणीय अभिक्रियाएं, इसमें हम बर्थोलेट के बारे में भी चर्चा किया है, जो उनका प्रसिद्ध पुस्तक है एसआईटी स्टैटिक केमिकी, और इसके बाद 5.3 में रासायनिक साम्य, गतिक साम्य, उसमें दोहरे तीर, डबल एरो, वो पहले बार इंट्रोड्यूस हो रहे गतिक साम्य को समझाने के लिए, और इसमें हम 5.1 चित्र जो आ रहे हैं उसको अच्छे से समझिए। इक्विलिब्रियम टर्म इसमें पहले आ रहा है, साम्य का चर्चा इधर पहले हो रहा है, तो इसमें और भी आ रहा है पहले बार जो के इक्विलिब्रियम कांस्टेंट और क्यू इक्विलिब्रियम कोशेंट, इसमें पहले बार चर्चा किया है हम अभिक्रिया के भागफल क्यू और के बीच जो संबंध, इधर अच्छा से समझिए। और एक एक फिगर जब आते हैं उसके साथ आप एक कॉपी सामने रखिए, फिगर को अपने आप ड्रॉ करिए, उस संरचना को अपने आप ड्रॉ कीजिए, और देन यू विल अंडरस्टैंड इट बेटर, आप और बेहतर से उसको समझेंगे। और उसके बाद आप जो बोध प्रश्न है उसको समझ के उत्तर देने का कोशिश कीजिए। अगर आपको नहीं आ रहा है, फिर से वो सेक्शन में जाइए, रिविजिट द सेक्शन, और फिर से बोध प्रश्न को उत्तर देने का कोशिश कीजिए। ऐसे करके आप बार बार पढ़ के बोध प्रश्न को समझ के ज़रूर उत्तर दे सकेंगे, और फिर आपको सेटिस्फैक्शन आ गया कि हाँ ठीक है ये उत्तर, तो आप अंत में जो उत्तर दे गए हैं ये यूनिट का, ये इकाई का, आप उसके साथ इसको मिला लीजिए। ऐसे करके छात्र आप एक एक सेक्शन में जाइए, और आप ये पूरा यूनिट 5 ऐसे करके पढ़िए, और ये इकाई 6 में जाइए नेक्स्ट, रासायनिक साम्य 2, और ऐसे करके आप ज़रूर अच्छे से ये सब पढ़ सकेंगे। और ऑल्सो गो थ्रू ऑल द एग्जाम्पल्स that are there in both the units. It will give you a greater insight into the topics. जो उदाहरण दी गई है दोनों इकाई में वो भी पढ़िए, उसमें आपको ये रासायनिक साम्य बेहतर से समझ में आएगा। मैं ज्ञानवाणी में, इग्नू के ज्ञानवाणी में आऊँगी 16 जून, तो उसके पहले आप ऐसे पढ़ के आपका जो प्रॉब्लम्स आ रहे हैं, एकेडमिक क्वेरीज आ रहे हैं, आप उधर भी पूछ सकते हैं लाइव, या हमारे जो WEAS स्कूल ऑफ साइंसेज में है उसमें भी पूछ सकते हैं। टिल देन, हैप्पी लर्निंग।